हो रही है ना? यस यस। बस ओके है फिर आगे चलो। पहले जाएगा किसके पास? वो काम वाले के पास जिसकी ज़मीन बनानी है। पहले जाएगा उसके पास, फिर उससे काम की बात करेगा। हाँ, फिर अपना काम करेगा रेडी, यानी फिर हल चलाएगा। हाँ, ट्रैक्टर भी उसको दिखाएगा कि मेरे पास ट्रैक्टर है। हाँ, अच्छा डिस्कशन हो रही है एक दूसरे के साथ ज़मीन के लिए। ओके, दैट्स ग्रेट, थैंक्स फॉर द डील। ये ज़मीन है जो बनानी है। That is the land where you have starting farming. Now let's start your work. और जब हमने अपना काम स्टार्ट कर देना है, हम जा रहे हैं अब समूह बनाने के लिए। वफर नीम हल हम लेके जाएंगे, उसके साथ फिर हमने हल चलाना है, प्लेफ मशीन लेनी है। ज़बरदस्त। Luffer machine is ready and we drive the tractor toward field. हम ट्रैक्टर को लेके जा रहे हैं खेतों की जानिब। Move with speed, my tractor. ज़बरदस्त, बिल्कुल सीधे जाएंगे क्योंकि ज़मीन जो है वो सामने है। फिर वहाँ पे जाके जो है हल चलाना है। स्पीड कमाल है ट्रैक्टर पे है। ज़बरदस्त ज़बरदस्त ज़बरदस्त। चलो जी, हल शुरू, बिस्मिल्लाह। ज़बरदस्त। हमने 90% हल लगाना है तो फिर हमारा फील्ड क्या हो जाएगा? तैयार हो जाएगा। ऐसे ना 90% हल चलाने से हमारा फील्ड तैयार हो जाना है। ज़बरदस्त। कितना हो गया? 36% हल लग चुके हैं। 37। बंदा भी थोड़ी स्पीड के साथ चला ना, फिर काम ज़्यादा होने लग जाता है ना। तरतीब के साथ चलाएं। ज़बरदस्त हो गया, अच्छा काम हो रहा है भाई। गुड, ज़बरदस्त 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 ज़बरदस्त।
माशाल्लाह। बैक में भी लगाते हैं। सेवेंटी 2% लग चुके हैं। 72% हल लग चुके हैं। हम 75 अब हो गए, हम लगाने हैं 90%। फिर हमारा फील्ड हो जाएगा तैयार। एटी %। चलो हो जाएगा इंशाल्लाह। कितना हो गया? 50%। चलो मस्त हो गया। हाँ Recording finito. Tem uma recording finito.